कि मां तुम्हारा लाडला रण में अभी घायल हुआ है, पर देख उसकी वीर तारण शत्रु भी कायर हुआ है। कि रक्त की होली रचाए मैं प्रलय को दिख रहा हूं, मां उसी स्वर्ण से तुमको पत्र अंतिम लिख रहा हूं। कि युद्ध था भीषण मगर ना इंच भी पीछे हटा हूं, मां तुम्हारी थी जो शपथ आज मैं इंचों में कटा हूं। एक गोली वक्त पर कुछ देर पहले ही लगी है, और मां कसम दी थी जो तुमने वो आज मैंने पूरी। कि ये ना समझो मां मैं कुछ देर नींद लेने जा रहा हूं, मैं तुम्हारी कोख से फिर जन्म लेने आ रहा हूं, मैं तुम्हारी कोख से फिर जन्म लेने। अब अपने भाई को कहता है कि सुन अनुज रणवीर गोली बहा में आ समाई, सुन अनुज रणवीर गोली बहा में आ समाई। ओ मेरी बाईं भुजा उस वक्त तेरी याद आई, कि अब तुझे मैं बाहों से आकाश दे सकता नहीं हूं, लौट के आऊंगा विश्वास दे सकता नहीं हूं। लेकिन अनुज विश्वास रखना, अनुज विश्वास रखना, मैं नहीं थक कर पड़ूंगा, कि तुम भरोसा पूर्ण रखना, मैं सांस अंतिम तक लूंगा। अब अपनी बहन को कहते हैं, संबोधित करते हुए कहता है कि अब तुम्ही को सौंपता हूं, बस बहन का ध्यान रखना, जब भी पड़े उसको जरूर वक्त पर सम्मान करना। तुम कहना कि उसकी रक्षा पर भाई जब भी आएगा, भाई अंबर में नजर आशीष देता जाए। अपनी पत्नी को कहता है कि तुम हो अकेली अंत में प्रिय आज भी तुमसे कुछ मांगता हूं, तुम हो अकेली अंत में प्रिय आज भी तुमसे कुछ मांगता हूं। है कठिन देना मगर स्थिर हृदय से जानता हूं, कि तुम अमर सौभाग्य की बिंदिया सदा माथे सजाना, तुम अमर सौभाग्य की बिंदिया सदा माथे सजाना। हाथों में चूड़ी पहनना, पांव में मेहंदी रचाना, कि तुम नहीं अमर वैधव्य की प्रतिमूर्ति साधिका हो, तुम अमर बलिदान की पुस्तक की वो पहली भूमिका हो। इसलिए प्रिय मैं तुमसे अधिकार बिन बताए ले रहा हूं, और तेरी मांग का सिंदूर आज इस मातृभूमि को दे रहा हूं, तेरी मांग का सिंदूर इस मातृभूमि को दे रहा हूं। धन्यवाद।